बोलो जी, 500, 600, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300, 1300, 1400, 1500, 1500, 1500 रुपये, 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 1500 रुपये करो क्या? 150 रुपये, 150 रुपये, 200 रुपये। हाँ चलो ये नहीं नोड़ना, ये नोड़ना ना। 150 रुपये, 200 रुपये, 200 रुपये करो जी। 700 रुपये, 700, 700 रुपये, 800 रुपये, 800 रुपये, 800 रुपये, 800 रुपये दे, 800 रुपये करो जी। बोलो ये बोलो, ये उछल में आई आई गई गई, बोलो ये बोलो 4 है देखो, बोलो 800 रुपये, 800 रुपये, 900 रुपये, 1000 रुपये, 1100 रुपये, 1200 रुपये, 1200 ये माल अच्छा है, 1200 रुपये, 1200 रुपये, 1200 रुपये, 1300 रुपये करो जाके, बोलो 400 रुपये, 500 रुपये, 600 रुपये, 600 रुपये, 600 रुपये, 600 रुपये, 600 रुपये हो गए, 600 रुपये करो जी। बोलो ये बोलो बढ़िया माल, बोलो 1000 रुपये, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2000, 2100, 2200, 2300, 2300, 2400, 2500, 2500 रुपये हो गए, 2500 रुपये, 2500 रुपये, 2500 रुपये हो गए, 2600 रुपये, 2700 रुपये, 2700 रुपये, बोला ये बोला, बोला 500 रुपये, 600 रुपये, 600 रुपये, 700 रुपये, 800 रुपये, 900 रुपये, 1000 रुपये, 1100, 1200, 1300, 1300 रुपये, 1300 रुपये, 1300 रुपये। वो एक इस कलम में मिक्स नहीं है, इसमें आला मिक्स नहीं है। 1300 रुपये, 1300 रुपये, माल अच्छा है। 1400 रुपये, 1400 रुपये ओरिजिनल है, ओरिजिनल है। बोलो ये बोलो, बोलो 1000, बोलो 1000 रुपये, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1600 हुए, 1700, 1800, 1900, 1900, 2000 रुपये, 2100 रुपये, 2100 रुपये, 2100 रुपये, 2100 रुपये करो बंद। 1100 रुपये, 1200 रुपये, 1300 रुपये, 1400 रुपये, 1400 रुपये, 1500 रुपये, 1600 रुपये, 900 रुपये, 1000 रुपये, 1100 रुपये, 1200, 1300, 1300, 1300 अटका पूरे लेता हूँ ये नहीं मसाला पूरे ले बोल तो ले मैं उसे बोल को ले रहे उसे बोल को नीलो बात 1300 रुपये 1300 रुपये 1300 रुपये करो जी आशिफा मजे कर उसे बोलो आप बैठ बोलो 1300 रुपये 2100 रुपये 2100 रुपये 2100 रुपये 2100 रुपये 2100 रुपये 2100 रुपये जाने में 2100 रुपये बोलो 1000 रुपये 1100 1200 1300 1400 1500 1600 1600 1600 रुपये बोलो 100 200
300 300 300 400 500 500 500 रुपये करो बोलो 500 रुपये 600 रुपये 700 रुपये 700 रुपये 800 रुपये 800 रुपये 800 रुपये 900 रुपये 900 रुपये बोलो 900 रुपये 1000 रुपये 1100 रुपये 1200 रुपये 1200 रुपये 1300 रुपये 1300 रुपये 1300 रुपये 1300 रुपये बोलो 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 500 बोलो बोल रहे बोलो 1300 रुपये 1300 रुपये 1400 रुपये 1400 रुपये 1400 रुपये जाने बने 1400 रुपये करो बोलो 500 रुपये 600 रुपये 700 रुपये 800 रुपये 800 रुपये करो जी मलिक बोलो 100 200 200 300 300 400 500 600 600 रुपये करो 1100 1200 1300 1400 1500 1600 1600 1600 1600 रुपये ताजा माल ताजा 1600 1700 1800 1800 1800 1800 रुपये करो जी बस बोलो ये बोलो बोलो ये बोलो बोलो 500 रुपये बोलो 500 600 700 800 900 1000 1100 1200 1300 1400 1500 1600 1600 1700 1700 1800 1800 रुपये करो 3 2 करो तो करो बोलो ये बोलो जी बोलो 500 600 700 800 900 900 1000 1100 1200 1200 1300 1300 1300 रुपये 1400 रुपये 1400 रुपये 100 रुपये 1200 1300 1400 1500 1600 1700 1900 2000 रुपये 2100 रुपये 2100 रुपये बोलो 1000 रुपये 1000 रुपये 1100 1200 1200 रुपये 1300 रुपये 1300 रुपये 1300 रुपये 1300 रुपये 1300 रुपये 1300 ये अच्छा है बोलो ये बोलो जी बोलो 500 600 700 800 900 1000 1000 रुपये 1100 1200 1300 1300 1400 1400 रुपये 1400 रुपये 1500 रुपये 1500 रुपये 1500 रुपये हो गए 100 रुपये 200 रुपये 200 रुपये 200 रुपये 200 रुपये 300 रुपये 300 रुपये 400 रुपये 400 रुपये 400 रुपये 400 रुपये करो जी हाँ 100 रुपये अनार लीजिए कहाँ तो मैं अनार इतनी बेचती थी बोलो 200 300 400 400 400 500 600 700 700 रुपये 800 रुपये 800 रुपये जाने 800 रुपये 800 रुपये करो 1200 रुपये 1300 1400 1400 1400 रुपये जाने बोले 1400 एक ही लेंगे एक बस 1400 रुपये 1400 रुपये 1400 रुपये जाने 1400 रुपये करो 1300 करो हमारे दो नहीं तो हमारे पास एक ट्रे होना तो अभी काले हो इसके कितने होते हैं बाजू बोलो 200 300 400 500 500 500 500 रुपये बटे पे 500 रुपये 500 रुपये ये नोड़ो ले माल है 500 रुपये 500 रुपये जाने
आसिफ ये 500 लगा छोड़